बेंगलुरु रे हत्यार एक एभली मामला सामना को आसी जो पूरा सहर में एवं चांचल्य खेली 29 वर्षीय महिला को निर्मम भाव हत्या कर मृतदेह को 32 खंड कर फ्रिज रखा। द इंडियन एक्सप्रेस रिपोर्ट अनुसार पुलिस संदेह करुच्ची हत्या प्राय 15 दिन पूर्व होईछि। पुलिस को घटनास्थल मृतकों मृतदेह खंड खंड होई ता घर भितर थिबा रेफ्रिजरेटर रे रखा जाइथिबा देखिबाकू मिलिथिला। पुलिस घटनास्थल रही मामलार जांच करुछि। यह हत्याकांडर कारण अस्पष्ट रहिथिबा बेले अभियुक्त विषय में एबे भी कौनसी सूचना मिल पारिनी। कमिशनर कहिसंती हत्यार शिकार होइथिबा महिला अन्य राज्य थिले किंतु से निज परिवार सह बेंगलुरु रे रहुथिले। मृतकों घर लोक आसिबा परे हत्या विषय जना पड़िथिला। स्थानीय लोकों अनुसार गत किछि दिनरु घर भितर दुर्गंध आସୁଥିଲା। फल घर ताला भांगी घर भितर को जीवा द्वारा हत्या विषय जना पड़िथिला। यह महिला जनक 3 मास पूर्व ही यही स्थान में भड़े रही आसते। पुलिस सूचना अनुसार घटनास्थल में फोरेंसिक टीम, डॉग स्क्वाड और एफएसएल टीम पहुंची सारी और मामलार विस्तृत जांच करा जाउछि।